months basically, but we have an FM group, so we can. Oh, good. Then you could form it. Yes. To connect with more rural women in there. We have formed them with all the things. But sorry, good to me, where the job? Yes. Actually, I have an idea also. Yes. In the morning when I speak in English. Yes, ma'am. I want. Hello, good evening, and a very warm welcome to all our audience at the Vivekananda Global University. Once again, we are back with you, with another maestro, another leader, bringing to you live from Vijay Live Studio. Thank you for joining us all. जी हाँ, जैसे जैसे कोविड-19 के साथ देश लड़ना सीख रहा है, हम सब ऊपर उठ रहे हैं, बदल रहे हैं, सोच रहे हैं और नई तकनीक को अपना रहे हैं. वैसे ही we have with us a maestro who has adopted, adapted and moved forward in the life with new things, being an experienced learner, being a clear example to the complete women fraternity, and not to forget the big men fraternity. I will tell them कैसे हमने एडमिनिस्ट्रेशन को इवॉल्व करना है, कैसे हमें गवर्नमेंट में चेंजेस लाने हैं टू लीड दिस न्यू इंडिया टुवर्ड्स द शाइनिंग इंडिया. Thank you, friends, for joining me once again. I'll start with a regular regime of saying hello and a hi to all of you. I request all our beautiful audience to say a hello and good evening to our leader today. So please start with a good evening and a welcome note to the leader, Madam Kiran Bedi, please. So you are Shweta. I can see a lot of audience on our Facebook Live. Can I request the audience to please? She can't hear. Start the messages so that we can test our systems and we can put it live to madam. Your hello will reach. Yes, we have Vijendra Srivastav ji. Good evening, sir. Very, very good evening. Thank you for joining with us. We can keep you connected with madam. We would request you to keep your questions posted here and your comments. Prachi Agarwal ji, a very warm good evening. Akash Jaman ji, very, very good evening to you, and from you to everyone. Bhumika Sahaji, most awaited, very gorgeous evening. Thank you, ma'am. You look equally gorgeous with your beautiful dinky there. Yes, so audience, this is how at Vivekananda Global University we bring you the leader, Shubhankar Raj. Thank you for welcoming everyone along with you, Manju Verma ji. Good evening, ma'am. Krishna Nandan ji, you look beautiful in that uniform. Good evening, sir. Yes, we will have with us the Iron Lady of India, the IPS officer who has turned everyone around by saying what a good governance should be, what our government officers should be, with an innovative thought and a vision to lead the country. She has revolutionized the ideas of leading and a good governance. Ishwar Singh ji, thank you. And thank you and most welcome with us. Akash Jaman ji, yes, we are waiting. Sanjeev Kumar ji, thank you for being with us. Ekinath Bayas ji, a very warm good evening to you, sir. Thank you for joining with us. Team VGU is looking forward to bring such visionary leaders to you so that we can answer your questions and you can take this evening as a learning resource for all of us. Neha Goenka ji, a very, very thank you to you. So ma'am, this is how we get our audience to you. Vivekananda Global University has been working hard towards this pandemic situation to keep all our students and our faculty and our friends connected. Be positive. This is going to end and we are going to have an even more beautiful world with all of us. So this is what we look forward to and this is what education truly means. Kiran Bedi ji has been a visionary leader to adorn this to all of us. And today again, we would bring her live with all of us to share, to comment, to understand what this beautiful world will mean to us with a better governance. All of us have been leaders, all of us have been an important part of various institutes where our presence really means a lot. And this is what madam has taught to all of us. And therefore, we bring to you madam herself to answer the question that how you can be important to your organization, how your presence can make a difference to the world. So I ask my digital team and another friend of mine, Mr. Nitin Jayaswar from Vivekananda Global University Training and Placement Cell, bringing to you Madam Kiran Bedi herself. May I request Nitin Jayaswar sir to please welcome Kiran Bedi for our audience today. Thank you, Nitin sir. Thank you so much, Shweta ma'am. It's an absolute honor and privilege to introduce the daughter of India, the Iron Lady, Dr. Kiran Bedi.
वैसे तो नाम ही काफी है, इट नीड्स नो इंट्रोडक्शन, एंड एज यू हैव आल्सो बीन टॉकिंग अबाउट. स्टिल लेट मी ट्राई एंड मेक एन ऑनेस्ट अटेम्प्ट टू समराइज अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ अकॉम्प्लिशमेंट्स इन डाइवर्स फील्ड्स. Born in a tennis-playing family from Amritsar in the year 1949, she became the Asian tennis champion at the age of 22 and was ranked India's number one of the time. Next, she became the first lady to join the officer rank of Indian Police Service in the year 1972. There she served for 35 years with the policing mantra, power to correct, power to prevent, and power to get things done. She made many reforms implemented for the best of the department. She also served as a police advisor to the Secretary General in the United Nations. She's a proud recipient of the Raymond Magsaysay Award, a law graduate, and a PhD scholar. She's also an author of several books. She has been voted the most admired and the most trusted woman in India over the years. A social activist who stood for what is right, a kind-hearted lady who runs two NGOs which reach out to marginalized sections of the society. From Twitter to LinkedIn to Facebook, she is a keen user of technology and has a following of around 15 million followers on social network. Her honest endeavors and strong will has made her to be the best in whatever she stepped into. Currently working as an honorable Lieutenant Governor of Puducherry, may we all put our hands together and welcome Our Excellency Dr. Kiran Bedi Ma'am. Welcome, ma'am. Thank you very much. So grateful to the Vivekananda Global University, Jaipur. Thank you. Very nice. Seems to be so well organized. पहली बारी मैंने फंक्शन में देखा क्लॉक चल रही थी, टिल द लास्ट मिनट क्लॉक चल रही थी, और आपने बिल्कुल राइट टू द सेकंड अपना प्रोग्राम को शुरू किया. आपको बहुत मुबारक. इट स्पीक्स वॉल्यूम्स ऑफ योर वे ऑफ वर्किंग. आई दिस द फर्स्ट टाइम आई हैव सीन अ क्लॉक फंक्शनिंग लाइक क्लॉक लाइक प्रिसिजन. आपने दैट्स अ बिगिनिंग ऑफ गुड गवर्नेंस. आपने मुझे गवर्नेंस के लिए बुलाया. ये पहला चिन्ह है ऑफ गुड गवर्नेंस विच इज गुड एडमिनिस्ट्रेशन and management. So congratulations to and thank you for this invitation. Aapne mujhe thank you for all the kind words you spoke to me, spoke about me, Nitin. Thank you so much. You both are very young leaders of tomorrow and today. So happy to see young faces, so enthusiastic and so committed and full of energy. Very good. Shweta and Nitin, thank you so much. आपने मुझे जो सब्जेक्ट दिया, मैं समझती हूँ कि ऑडियंस ज्यादा हिंदी स्पीकिंग है, इसलिए अगर मैं हिंदी में बात करूँ तो ठीक है ज्यादा. जी मैम, बिल्कुल. यस मैम. हाँ, क्योंकि ज्यादा हमारी सो हम वो भाषा बात करें जो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे. आपने मुझे दो चीजें बताई, आपने टाइम दिया कि इम्पोर्टेंस ऑफ गुड गवर्नेंस टू रिसरेक्ट द फेथ अमिड कोविड डिस्पेयर. So, दो चीजें हैं. कोविड डिस्पेयर का हिस्सा से पहले मैं आपसे ये शेयर करना चाहती हूँ कि गवर्नेंस है क्या, क्योंकि कोविड डिस्पेयर जो है वो गवर्नेंस पर आधारित है. जैसी गवर्नेंस होगी, जितनी इफेक्टिव होगी, उतना हमारा कोविड रिस्पॉन्स ज्यादा इफेक्टिव होगा. सो पहली गवर्नेंस होती क्या है. गवर्नेंस एक स्ट्रक्चर है. जैसे मैं इस वक्त पौंडिचेरी में हूँ. पौंडिचेरी की ज्योग्राफी है, एक स्ट्रक्चर है. उस स्ट्रक्चर में इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जिसको डेमोक्रेसी कहते हैं. लोग उनको इलेक्ट करके भेजते हैं, वो लेजिस्लेटिव असेंबली फॉर्म करते हैं. और मेरी पोजीशन है एज एन एडमिनिस्ट्रेटर, क्योंकि पांडिचेरी यूनियन टेरिटरी है, इट्स अ पार्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. दोनों इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स और एडमिनिस्ट्रेशन के, इट्स बेस्ड ऑन अ लॉ, इट्स बेस्ड ऑन अ कॉन्स्टिट्यूशन, इट्स बेस्ड ऑन रूल्स एंड प्रोसीजर्स. सो हमारा फंक्शनिंग का आधार रूल्स है, ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है एंड द लॉज. ये हमारा स्ट्रक्चर. उसके बाद हमारा ऑफिसर्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं. सो डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, ये हमारे डिपार्टमेंट्स हैं. और उस डिपार्टमेंट पर हमारे सिलेक्टेड अपॉइंटमेंट सिविल सर्वेंट्स हैं, जो कि ऑफिसर्स अपॉइंटेड हैं
और लोग उनको वो एडमिनिस्टर करते हैं वही डिपार्टमेंट्स। उसके बाद एक हमारा बजट होता है, द बजट इज फॉर्म्ड, बजट की फिर पॉलिसी बनती है, स्ट्रैटेजीज बनती हैं। सो बजट के अंदर फिर पुलिस डिपार्टमेंट है जो रूल ऑफ लॉ देती है ताकि देखे हर लोग कानून से काम करें। फिर इस सारे स्ट्रक्चर पर एक चीफ सेक्रेटरी होते हैं जो कि सारे सेक्रेटरीज की देख रेख करते हैं टू सी दैट एवरीबडी फंक्शंस प्रॉपरली। ही इज द कोऑर्डिनेटर ऑफ ऑल द डिपार्टमेंट ऑफ डिपार्टमेंट्स सच एज लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, फाइनेंस, एग्रीकल्चर, एजुकेशन, सोशल वेलफेयर एंड ऑल दिस। यू कैन हैव ऑल दिस बिजनेस, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमी एक्सेट्रा। सो ये वुमेन एंड चाइल्ड, फिर सोशल वेलफेयर में और भी वीकर सेक्शंस को कैसे डील करना उनके लिए सब सेक्शंस। सो दिस इज वेयर इट कम्स टू देन द रियल गवर्नमेंट इज हाउ डू दे प्रोसेस, हाउ व्हाट आर द प्रोसेसेस दे, हाउ एमिनेबल आर नाउ गुड नाउ द गवर्नमेंट स्ट्रक्चर। ये है इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर पे मैन पावर, इंफ्रास्ट्रक्चर में कानून, इंफ्रास्ट्रक्चर में बजट, इंफ्रास्ट्रक्चर में काबिलियत। दिस इज कॉल्ड गवर्नेंस। नाउ कम्स गुड गवर्नेंस। हाउ व्हेन डज दिस गवर्नेंस बिकम गुड? इट व्हेन इट इज अकाउंटेबल, व्हेन इट इज ट्रांसपेरेंट, व्हेन इट इज एक्सेसिबल टू द पीपल, इट बिकम्स गुड। हेल्थ डिपार्टमेंट भूल गई, सो ये मत करना कोई डिपार्टमेंट जो मैंने जिक्र नहीं किया वो लेस इंपॉर्टेंट है। बट एवरी डिपार्टमेंट आप देखते हैं डिपार्टमेंट खुलते रहते हैं, देर बेस्ड ऑन द डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, देन यू हैव ऑल्सो द डिस्ट्रिक्ट्स, यू हैव द कलेक्टर्स। सो क्योंकि रीजन पे आगे बटे होते हैं, कलेक्टर्स का काम बड़ा रोल इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बारे में काफी जिक्र करूंगी आगे टाइम में। सो इस तरीके से ये जो स्ट्रक्चर है, एज एन एडमिनिस्ट्रेटर मेरा काम है देखना कि सारी एडमिनिस्ट्रेशन अकॉर्डिंग टू लॉ चलती है, अकॉर्डिंग टू बजट चलती है। एज एन एडमिनिस्ट्रेटर, लेफ्टिनेंट गवर्नर, मेरे पास फाइनेंशियल पावर्स है, किस 10 करोड़ तक चीफ सेक्रेटरी, चीफ मिनिस्टर अप्रूव कर सकते हैं। कोई भी खर्चा 10 करोड़ के बाद का है तो इट कम्स बैक टू मीट फॉर अप्रूवल। सो फाइनेंशियल पावर्स हमारी बटी हुई है। आगे फर्दर डेलीगेशन, मैं कह रही थी अब गुड गवर्नेंस की। गुड गवर्नेंस का काम है हर डिपार्टमेंट कैसे काम करता है, हर डिपार्टमेंट काबिल है, हर डिपार्टमेंट अपने फंड्स के अनुसार काम करता है, हर डिपार्टमेंट लोगों को एक्सेसिबल है, उनको उनको उनकी बात सुनता है, मिलता है। इट्स कॉल्ड गुड गवर्नेंस। गुड गवर्नेंस इज बेस्ड ऑन अ स्ट्रक्चर विच एग्जिस्ट। कई बार आप देखते हैं पैसा ही नहीं है फाइनेंस डिपार्टमेंट, लेकिन पैसा नहीं है, हाउ विल यू हैव गुड गवर्नेंस? बिकॉज देयर इज नथिंग टू डू गुड, बिकॉज देयर इज नो मनी। सो हर चीज के लिए रिसोर्सेज चाहिए, हर चीज के लिए कानून चाहिए, रूल्स चाहिए, प्रोसेसेस चाहिए, प्रोसीजर्स चाहिए, और फिर देख रेख चाहिए, ओवरसाइट देख है कि कौन इसको देखता है, विजिलेंस, विच इज कॉल्ड द डिपार्टमेंट ऑफ विजिलेंस। पुलिस डिपार्टमेंट इंश्योर करता है कि रूल ऑफ लॉ रहे, कोई गुंडागर्दी ना हो और सब कानून से चले। कोविड में ये रूल आर, मैं आई एम टेकिंग यू टूवर्ड्स कोविड वेरी सून, वेरी अबाउट द कोविड डिस्पेयर। कोविड डिस्पेयर नहीं है, इट्स नाउ कोविड डिसिप्लिन। नाउ इट्स नॉट डिस्पेयर, इट्स नाउ अ न्यू कोविड डिसिप्लिन। एंड आई टेल यू इन अ वेरी पॉजिटिव वे हाउ इज इट कोविड डिसिप्लिन। हमको कोविड क्या सिखा रहा है आज? बल्कि कोविड हमको बहुत कुछ सिखा रहा है जो हम कभी भी नहीं सीखते। अगर कोविड नहीं आता तो हम कभी नहीं सीखते। वी आर लर्निंग एट अ वेरी बिग प्राइस। इफ यू गो बैक अ ईयर अगो, कितनी जबरदस्त एक मूवमेंट थी स्वच्छता की। ये हमारे पास टॉयलेट ही नहीं थे, सब अपनी शौच में जाते थे। दे यूज़ टू ऑल डू टॉयलेट इन द ड्रेन्स एंड नियर द कैनाल्स। और वही जो टॉयलेट करते थे वही हमारे कैनाल्स के पानी में जाता था, यही कैनाल्स के पानी हमारे एग्रीकल्चर में जाते थे, और एग्रीकल्चर की वजह से हमारी पर सब हमारी धरती में वो सारी गंदगी दोबारा फैलती थी। यही पानी हमारे पॉन्ड्स में जाते थे, यही पानी हमारे वेल्स में जाते थे। तो आपको मालूम होगा कि स्वच्छ भारत की जबरदस्त मूवमेंट चली, जबरदस्त मूवमेंट इससे पहले चली, जहाँ घर घर में शौचालय बना और करोड़ों शौचालय बने, टॉयलेट्स बने, लोगों ने घर घर में कम्युनिटी टॉयलेट्स बने। सो दैट वॉज अ गुड गवर्नेंस मूवमेंट जिसकी वजह से बेटर गवर्नेंस चली। इमेजिन कर लो आज कोविड से पहले अगर हम लोग अभी भी बाहर शौच में जाते, मोस्टली अभी भी जाते हैं, 10% जरूर जाते हैं, लेकिन 90% अब नहीं जा रहे क्योंकि इसके ऊपर बहुत जबरदस्त निगरानी रखी, करोड़ों रुपए भारत सरकार ने उस पर लगाए और उस भारत को स्वच्छ किया। सो स्वच्छ भारत अभियान
पिछले 4 साल लगा रहा बाकी के अभियान अभी चल रहे हैं, लेकिन स्वच्छ भारत मैं उसका उदाहरण दे रही हूँ. दिस इज पार्ट ऑफ गुड गवर्नेंस, गुड पार्ट ऑफ हेल्दी गवर्नेंस, क्लीन वाटर, ये सारी चीजें आई. अब कोविड कहाँ है? अब कोविड, व्हाई एम आई सेइंग इट्स फ्रॉम डिस्पेयर टू डिसिप्लिन. कोविड में हुआ क्या? कोविड एक बीमारी आई जो कि बीमारी वायरस है, वो एक्सटर्नल है. जब तक आपके मुंह के अंदर नहीं आती, नाक से नहीं जाती, मुंह से नहीं जाती, आंखों से नहीं जाती, और हाथ को आप टच नहीं करते, अगर आपके अंदर नहीं जाती तो बीमारी आपको नहीं लग सकती. ये एक बीमारी है जो आपके अंदर अगर नहीं जाती तो वो नहीं आ सकती. कहना है माय मास्क. तो 2 महीने पहले हमारे प्रधानमंत्री जी ने लॉकडाउन कराया. लॉकडाउन इसलिए कराया ताकि हम लोगों को सबको एक डिसिप्लिन मिले, और लॉकडाउन किया ताकि हमारा मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाए. लॉकडाउन मतलब इकोनॉमी लॉस हुआ, इकोनॉमी में एक प्रोडक्शन बंद हो गई, और जितनी कैजुअल लेबरर थी उनको जॉब चले गए. लेकिन लॉकडाउन वॉज टू सेव ह्यूमैनिटी फ्रॉम सोशल, बाय सोशल डिस्टेंसिंग एंड चेकिंग द सोशल कंटेमिनेशन, जबकि एक दूसरे को खांसी. मास्क क्यों आया? मास्क इसलिए आया क्योंकि जब मैं बोल रही हूँ तो करके मैंने खांसी की, आपको नहीं छींक मिली, मैं छींक की आपको नहीं गई, मैं बोल रही हूँ मेरी बदबू आपको नहीं जा रही, वो आपके अंदर जा ही नहीं सकती क्योंकि आपके अंदर गई. और आप अगर ऐसे कर रहे हैं और आपने खींच दी, क्योंकि आगे क्या करते थे, ठुक ठुक ऐसे करते थे हम लोग, ये हमारा बिहेवियर था. ये कोविड डिसिप्लिन दे रहा हमें कि एक दूसरे पे खांसना नहीं, एक दूसरे पे छींके नहीं मारनी, और पान खा के ठुक ठुक ये नहीं करना. ये मुझे बताइए, 70 साल हो गए इस देश के आजाद हुए, क्या हमने थूकना बंद किया? नहीं. हाथ हमेशा साफ रखने करे? नहीं. हम शौचालय बनाए थे? नहीं. हम एक दूसरे पर मैनर्स गुड रखते थे कि हम एक दूसरे पर अपनी गंदी हवा ना दें? नहीं नहीं. आपको मैं बता रही हूं क्यों मैं कह रही हूं नहीं, क्योंकि हमारे यहां राजनिवास में पांडिचेरी में रोज पब्लिक हियरिंग मंडे टू वेंसडे होती, 2 घंटे सब लोग बाय टर्न इधर राजनिवास में ओपन हाउस में आते थे. अब नहीं आते, अब तो बंद है, लेकिन पहले आते थे. अब हम लोग वेबिनार करते ना, वेबिनार से आपको मास्क भी नहीं लगाना पड़ता क्योंकि आपको मेरी आवाज आ रही है, कुछ नहीं हो रहा. आई थिंक इट्स अ हाइजीनिक वे ऑफ डीलिंग. ना मेरा कोई खर्चा हुआ आपके पास जयपुर में आने का, ये कोविड की वजह से ना मुझे ट्रैवल करना पड़ा, ना मैंने 1000 रुपये एयर टिकट खर्ची, ना आपने मुझे हॉस्टल में ठहराया, ना आपने मेरी खतरबाजारी की, ना आपने टाइम बर्बाद किया, ना आपने एनर्जी खराब की, ना मैंने अपना काम छोड़ा. सिर्फ 1 घंटा मैं आप काम छोड़ के, अपना दूसरा काम छोड़ के इस काम पर आ गई. मुझे बताइए ये कोविड का की वजह से डिसिप्लिन. ये टेक्नोलॉजी हमारे पास पहले भी थी, लेकिन ये हम लोग इस्तेमाल नहीं करते थे. हम सोचते थे नहीं, मैं बहुत बार ही मुझे इन्विटेशन आते थे तो मैं कहती थी मैं वर्चुअल करूंगी. नहीं मैडम, आप ना पर्सनली आइए. इतने 1000 रुपये एयर ट्रैवल पे खर्चते थे, इतने दिन अपनी ड्यूटी छोड़ के आपके पास आते थे, आप उसका होटल का खर्चा करते थे, आप भी अपनी एनर्जी खराब करते थे काम छोड़ के, मेरी खातिर गुजाई करते थे, वो सब बंद हो गया. तो मुझे बताइए कोविड का डिस्पेयर है कि ये डिसिप्लिन है? ये तो सेविंग है, ये सेविंग हुई ना. तो अगर मुझे अब इसके साथ जीना है तो क्या प्रॉब्लम है जी? सिर्फ ये है ना कि मेरी आप शक्ल नहीं देख रहे कि मैं सुंदर हूं या गोरी हूं. नहीं, अब आप मुझे नहीं देख रहे, आप मुझे ये देख रहे हो कि मैं ठीक हूं, मैं आपको बात कर रही हूं. सो मेरा कहने का मतलब है, व्हाट हैव आई लॉस्ट? यस, आई हैव लॉस्ट इन ड्यूरिंग द लॉकडाउन पीरियड, वी लॉस्ट इकोनॉमी, बट हम लोग बराबर हो गए सारे, अमीर गरीब सब बराबर हो गए, सारी कंट्रीज बराबर होगी. मुझे बताइए कौन सी कंट्री आज इससे इफेक्ट नहीं होगी? एवरीबडी इज इक्वल टू दे, अमेरिका इज ऑल्सो इक्वल, एवरीबडी इज एज बैक टू द नॉर्मल सेल्फ. सो फ्रेंड्स, दिस इज वॉट इट इज.
in the this it's the question now is, how do we govern ourselves during the COVID period? That is why good governance is critical in governance. People's participation is a part of good governance. Koi governance public participation ke bina ho hi nahi sakti. Ab humne lakho jor laga liye. Sari announcement sab sare hui. Mujhe bataiye, abhi bhi hum kyun nahi pehante? Kyun nahi pehante? Kya problem hai? Kyun nahi pehante? फिर हमको कहा गया सोशल डिस्टेंसिंग, हमारे पास क्यों की आदत ही नहीं थी, लाइन लगाने की आदत ही नहीं थी, हम हर तरह धक्का मार मार के अपनी लाइन तोड़ के लेते थे, अब हमको लाइन में रहना पड़ता है और लाइन से हमको दो गज दूरी रखनी पड़ती, तो क्या प्रॉब्लम इसमें? सो लाइन में दो गज दूरी कोई प्रॉब्लम नहीं, मास्क लगाना कोई प्रॉब्लम नहीं, हाथ साफ करना कोई प्रॉब्लम नहीं, थूकबाजी करना ना करना कोई प्रॉब्लम नहीं। मुझे बताइए, क्या हमने 70 साल और जब से हुआ है क्या हमने अपने आप लर्न किया था ये? नो। और इतनी अनाउंसमेंट्स रोज होती है, दुकानदार भी बैठे हुए ऐसे और नहीं लगा रहे। अरे दुकानदार कहे, अरे भाई मेरे पास बिना मास्क के नहीं आना, खबरदार मेरे पास बिना मास्क है, लाइन लगाओ, लंबी लाइन लगी, यू वेट, मैं आपको नहीं दूंगा कुछ भी सामान जब तक आप लाइन में नहीं आएंगे। इफ वी डू दिस, अगर हम लोग कानून पालन करने लगे, रूल पालन करने लगे, गुड गवर्नेंस है, बीमारी भाग जाएगी, खत्म हो जाएगी। क्योंकि जिसके पास भी कोई सिम्टम्स हैं, वो उसको कहा गया तुम घर में रहे और उसकी इम्यूनिटी बढ़े, वो अपना खाना पीना ठीक करे तो वो ठीक हो जाएगा। ये बीमारी फैलती है एक दूसरे से। अगर हम एक दूसरे को हम लोग डिस्टेंस रखें, एक दूसरे पर छींक नहीं मारे, खांसी नहीं करें, कन्वे नहीं करें और गलत चीज टच नहीं करें, इसीलिए कहा गया कि हाथ साफ रखो, ताकि गलती से भी कुछ टच कर गए तो आप अपने, क्योंकि आप इधर इट कैन एंटर हियर, इट कैन एंटर हियर, इट कैन एंटर हियर, इट नॉट एंटर। सो वी कैन टर्न दिस एज एन अपॉर्चुनिटी, वी कैन नाउ लेट्स लुक एट पर्सनल लाइफ। सबकी लाइफ में समझ ही आ गई है, समझ आ गई, अब घर से काम करने लगे। अब घर से पहले तो भागते थे, कहते थे काश हमें टाइम मिले घर में, अब तो टाइम मिल गया घर में, तो अब घर में या झगड़ा करो या प्यार करो, अकलमंदी करो या बेवकूफी करो, ठीक खाना पियो करो या गलत पियो, या आपकी मर्जी, बच्चों को पढ़ाओ या बच्चों से झगड़ा करो, आपकी मर्जी, बच्चों को सिखाओ, बच्चों के साथ एक्टिविटीज करो, आपकी मर्जी। नाउ यू हैव मोर चॉइसेस एट होम and you also have choices in the office, क्योंकि office जाना बंद नहीं हुआ, लेकिन offices में भी space से काम करो, क्या problem? और जहाँ meeting की जरूरत नहीं है आप ऐसे audiovisual करो। So only it COVID is not a despair, COVID is a new discipline, it's a new attitude. If we start looking at COVID, which it has come as a big, जैसे स्वच्छता भारत, स्वच्छ भारत ने हमें सबक सिखाया कि हमारा पानी प्रदूषित हो रहा है, यही पानी हमारे अंदर जा रहा है, हमारी पानी यही हमारे वेल्स में जा रहा है, तो स्वच्छता ने तैयार कर दिया। मान लीजिए वो स्वच्छता नहीं होती तो आज आप कोविड में बीमार हो गए होते। अच्छा याद करो, ये हमारे और आपकी जनरेशन में ऐसी ऐसी चीज हमारे आंखों के सामने हमारे जनरेशन में आए। माई फादर्स जनरेशन एंड माई ग्रैंड फादर्स जनरेशन सॉ द सेकेंड वर्ल्ड वॉर, my father's generation saw the partition, my forefathers saw the bengal famine, where millions log mar gaye, koi ilaaj nahi tha. to aaj kya hai, aaj hamare paas aapas mein milan juna nahi hai, ha ek dusre aise aise karke ek dusre ko faltu baatein karne ki time nahi hai, ye aise kar sakte ho. so abhi to sirf e hug lagayenge, aise e hug, lekin physical hug nahi ho sakte. so question here is, it's a change of attitude. It requires a new form of discipline. और अगर हमारे form में, हमारे mind में acceptance आ जाए, अगर हर व्यक्ति देश का ये mask पहनने लगे, हर व्यक्ति कहे मैं लाइन लगाऊंगा, मैं वेट करूंगा, मैं थूकूंगा नहीं, मैं अपने हाथ साफ करूंगा और मैं ध्यान रखूं कि मैं अपनी आंखों को, नाक को, इसको हाथ ना लगाऊं, और अगर मुझे कुछ सिम्टम हुआ, बुखार चढ़ा या खांसी हुई, तो मैं तुरंत डॉक्टर के पास जाऊँ, अपना इलाज कराऊँ। और कहा गया कि अगर मेरे पास उम्र ज्यादा है और उम्र में भी, यहाँ उम्र नहीं भी है, बट आई हैव सम अदर इशू, मैं नहीं जाऊं ताकि मैं अपने आप को वल्नरेबल नहीं करूं। अगर आप समझो डॉक्टर्स जो कहते हैं,
जो आपकी टाइम टू टाइम एक्सपर्ट्स कह रहे हैं उसको सुनो, उसका काबिल उसका असर करो। और ये हिंदुस्तान के लिए अनोखा नहीं है, दुनिया भर में जिन जिन्होंने नहीं समझा they've suffered, they've also suffered, and they made their friends suffer, they made their family suffer. So COVID is a new form of discipline. It's a habit change. It's exceptions of change. You don't travel, you stay at home. जब तक इसका वैक्सीन नहीं निकलेगा, जिसमें जैसे कि tuberculosis का वैक्सीन है या कॉलरा का है या स्मॉल पॉक्स का, छोटे होते थे याद है स्मॉल पॉक्स के PCG और ये इंजेक्शन लगते थे, अभी भी मेरे यहाँ निशान है जहाँ स्मॉल पॉक्स के इंजेक्शन लगते थे, ये इंजेक्शन आएगा इन दिन। बट तब तक हम लोग गवर्नेंस अच्छी करें, और जिस गवर्नेंस में पब्लिक पार्टिसिपेशन शुड बी 100%, एंड जो सरकारी खर्चे हैं ईमानदारी से करें, एक एक पैसा बहुत कीमती है। प्रार्थना ये है मेरे पब्लिक गवर्नमेंट सर्वेंट्स को और इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को कि कोविड के टाइम पे थोड़ी देर ना करप्शन को सस्पेंड कर दें, थोड़ी देर ये बेईमानी को सस्पेंड कर दें। इस वक्त बहुत अच्छा कर्म है, जो भी पैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्नमेंट या टैक्स पेयर की मनी है, कोई भी इसके साथ धोखा ना करे और वही पैसा खर्चे जहां जरूरत है, क्योंकि ये समय है समझदारी का, पैसा खर्चने का, समय खर्चने का, सीखने का, अकलमंदी का, एक दूसरे को ध्यान देने का, अच्छी गवर्नेंस का, और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से स्कीम्स आ रही है उनको ध्यान से समझने का, उनको लागू करने का। जब बैंक से कोई लोन लें तो काम ठीक करें ताकि बैंक में लोन वापस भी दे दें। जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम्स बड़ा बेशुमार आ रही हैं उनको सुनें, उनको समझें, उनको लागू करें, शेयर करें, एक दूसरे की मदद भी करें। अगर आपके पास कुछ देने को है तो मदद भी करें, गरीब के पास जो नहीं है उसकी मदद करें। सरकार काफी कुछ कर रही है और भी बहुत कुछ करती रहेगी, क्योंकि सरकार का काम है वल्नरेबल सेक्शंस ऑफ सोसाइटी का की देखरेख करनी, ये उसका काम है, दैट्स पार्ट ऑफ गुड गवर्नेंस। सो मैं इन ब्रीफ ये कहूंगी, ऑलरेडी मैंने 15-20 मिनट बात कर ली, कि कोविड इज नॉट अ डिस्पेयर, यस इट्स अ हेल्थ चैलेंज, इट्स एन इकोनॉमिक चैलेंज, बट इन्वायरमेंटली इट्स नॉट अ चैलेंज। हमारी नदियां साफ हो गई, हमारे बर्ड्स वापस आ गए, बहुत सारी लेक साफ हो गई, बहुत कुछ चेंजेस एनवायरमेंट तो रिकवर कर गया। कई चीजों में एनवायरमेंट फिर से गड़बड़ कर रहा है, जैसे कि ये चीजें हम लोग कूड़े में फेंकी जा रहे हैं, और जो हमारे किट्स है वो भी प्लास्टिक के बदले अब ये जा रहा है। वी मस्ट मेक श्योर कि इसकी डिस्पोजल हम ठीक से कैसे करें। दीज आर अदर एरियाज ऑफ चैलेंजेस। So we have economic challenges, but it's also an opportunity for new development. So it's not a despair. COVID for new kind of development, new invention, reinvention. It's like renewing yourself and looking at vocal is local and local is vocal. हम अपनी काबिलियत को जगवाएं। ये हम सब बराबर हैं। इस वक्त नई सोच की जरूरत है। नई सोच में हम नया क्या कर सकते हैं, और अपनी डिमांड नीड्स को ग्रीड नहीं हो सकता, नाउ ग्रीड नहीं चलेगा, इस वक्त नीड चलेगी। अगर नीड में है आपके पास तंदुरुस्ती है तो आप ठीक है, तंदुरुस्ती है हाथ पर काम कर रहे हैं ठीक है तो आप सफल, उसके बाद आप अपनी मेहनत करें और कमाएं। सो आई थिंक इट्स अ वे ऑफ लुकिंग एट एवरी एस्पेक्ट ऑफ योर इकोनॉमिक लाइफ, सोशल लाइफ, साइकोलॉजिकल लाइफ, मेंटल लाइफ, फिजिकल लाइफ, इट्स ऑल अबाउट ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ योर लाइफ। आप सारी चीज को रिन्यू कर सकते हैं। मैं 15 मिनट में सारी बात तो नहीं कर सकती, लेकिन गुड गवर्नेंस मीन्स नाउ इट्स कलेक्टिव एंड इंडिविजुअल गवर्नेंस। कलेक्टिव वेयर गवर्नमेंट एंड पीपल वर्क टूगेदर, इंडिविजुअल वेयर एवरी ऑफिसर टेक्स रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर हिज और हर ओन ड्यूटीज, वेदर इट्स एन ऑफिसर और एन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, एनीबडी इन अथॉरिटी, private or public sector, anybody who is in a position to decide or to contribute or to create or to produce, whether he is a farmer, whether he is a sanitary worker, whether he is a teacher, whether he is a businessman, wo is waqt apni apni kabiliyat ke anusar kaam kare aur is waqt apna tan man aur dhan lagaye samajhdari se, to usse kya hoga, ye covid jo hai despair nahi rahega, ye covid development ban jayega, एक न्यू डेवलपमेंट, कोविड एक न्यू डिसिप्लिन बन जाएगा। इस साल तो हमको झेलना पड़ेगा, ये महीना ये साल नहीं जाएगा,
क्योंकि टेपर डाउन करते करते इसको इस साल लगेगा, और जब तक जब नया इंजेक्शन जब तक नहीं आता और प्रिवेंशन नहीं आती, हमको ये सारी प्रिकॉशन लेनी पड़ेगी। लेकिन ये प्रिकॉशंस सबके लिए अच्छी हैं। सोशल डिस्टेंस रखना अच्छा है, दूसरे पर थूकना छींकना गलत है, हाथ साफ रखना सही है। हमेशा घर आते थे मम्मी डैडी यही नहीं कहते थे, जाओ बेटा पहले हाथ धो के ना फिर खाना खाएंगे। हाथ धो क्यों कहते थे? हाथ धो लो, क्योंकि तुम गंदगी बाहर से जो लाए हो, जूता बात उतार के आओ घर से बाहर, क्यों? इट वॉज हाइजीन। टेक योर शूज आउट, शूज बाहर उतारो। मैंने देखा है कि साउथ इंडियन होम्स में ये बहुत बड़ी क्वालिटी, दे डोंट टेक द शूज इनसाइड द हाउस, वो जूते बाहर उतारते। वो हमारे अगर ये प्रैक्टिस एज ए नेशनल प्रैक्टिस बन जाए कि जूता बाहर उतार के आओ, जैसे मंदिर में जूता बाहर उतारते हैं, साउथ इंडियन होम्स आई हैव सीन इज अ वेरी बिग क्वालिटी, दे डोंट टेक शूज इनसाइड, वी शुड नॉट टेक शूज इनसाइड। जूता भी बाहर उतारे, हाथ भी साए, मुंह भी साए, आंखों पांव को सोर साफ करें, इवन कपड़े भी फ्रेश करें, ताकि हम अपने बाहर के कपड़े को अंदर ना लेके जाए। पहले चेंज योर क्लोज, मे बी हैव अ बाथ इफ यू कैन हैव अ बाथ, यू फ्रेशन अप, क्लीन अप फॉर योर फैमिली, फैमिली की हेल्थ के लिए अपने आप को क्लीन करके लेके जाओ। सो अगर हम ये सारी चीजें करेंगे तो इट्स नॉट ओनली गवर्नेंस ऑफ आउटसाइड बट इट्स लाइक गवर्नेंस फ्रॉम इनसाइड एट होम एंड पर्सनली। दिस वे द कंट्री विल रिकवर वेरी फास्ट, बल्कि आत्मनिर्भरता की तरफ जा सकती है, क्योंकि जो हमें चाहिए था आत्मनिर्भर होने, छोटी छोटी चीज़ें हम इम्पोर्ट कर रहे थे, वो हमको इम्पोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, कोई इम्पोर्ट करने की ज़रूरत नहीं, हम अपना फॉरेन एक्सचेंज उसमें बर्बाद करते थे हम लोग, बल्कि अब और हमारी तो वर्ल्ड की लार्जेस्ट मार्केट है, हम जो भी यहाँ प्रोड्यूस करें हमारी कंजम्पशन यहाँ पर भी हो सकती है। तो अगर हम थोड़ा विद इन द मीन्स रहने की आदत पड़ ले तो इंडिया कैन बिकम आत्मनिर्भर, जैसे कि हमें हमारे प्रधानमंत्री जी ने कॉल दिए आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर व्यक्ति, आत्मनिर्भर नागरिक, आत्मनिर्भर सरकार, आत्मनिर्भर हर व्यक्ति, महिला हो या पुरुष, आत्मनिर्भर इंडस्ट्री, आत्मनिर्भर फार्मर। अगर हर व्यक्ति आत्मनिर्भरता की तरफ चलने लगे तो देश बहुत जल्दी कोविड की वजह से बहुत आत्मनिर्भर डेवलपमेंट हो जाएगी थ्रू कोविड डिसिप्लिन, नॉट डिस्पेयर, कोविड डिसिप्लिन। थैंक यू, थैंक यू मैम, इट वॉज अ रियल ट्रीट। मुझे लग रहा है सुनने वाले मंत्र मुग्ध थे, कोई बिल्कुल सन्नाटा है सारे प्लेटफॉर्म्स पे। आई एम श्योर वी हैव मोर देन 1500 ऑडियंस व्हिच इज लाइव ऑन इंडिविजुअल प्लेटफॉर्म्स। इट वॉज अ रियल लाइफ, मैंने बहुत ही सहज तरीके से बताया कि कैसे अपने आप को गवर्न करना ही सही गवर्नेंस है कोविड को समझने के लिए या कोविड के बाद की जिंदगी जीने के लिए। बिल्कुल, आपने बताया कि इट इज कलेक्टिव गवर्नेंस, इट इज इंडिविजुअल गवर्नेंस, जो कि हम सबको आगे ले जाएगी, हमारे देश को आत्मनिर्भर बनाएगी। आई एम श्योर दिस हैज गिवन अ गुड इनसाइट टू मेनी ऑफ अस मैम। मैम कुछ सवाल जो हमारे पास में आए हैं, और आपके एक्सपीरियंस, लंबे एक्सपीरियंस और बहुत ही मिक्स्ड एक्सपीरियंस जो लाइफ में आपने जिया है, राइट फ्रॉम बीइंग अ वेरी गुड डॉटर टू अ गुड स्टूडेंट टू अ यूपीएससी क्रैक करने वाली देश की पहली आईपीएस महिला से लेकर गवर्नर ऑफ पुडुचेरी तक, आपकी जो लाइफ रही है वो सभी के लिए एक सीखने के लिए बहुत बड़ा सबक है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस मैम वहां से आ रहे हैं, सो आई एम सॉरी टू से, बट गवर्नेंस के साथ साथ कुछ पर्सनल सवाल भी होंगे जो ऑडियंस आपसे जानना चाहेंगे कि हम अपनी खुद की गवर्नेंस कैसे अच्छी कर सकते हैं टू रीच अ गुड सिचुएशन इन लाइफ। एक मुकाम जो आपने बताया कि एक मुकाम हम सब हासिल करना चाहते हैं देश के लिए, अपने आप के लिए, उसके लिए कैसे पहुंचेंगे मैम? तो समझदारी भरे क्वेश्चन में एक समझदार सवाल हमारे पास आया है एक स्टूडेंट की तरफ से, मैम, बिकॉज वी आर यूनिवर्सिटी, वी हैव लॉट ऑफ स्टूडेंट्स आर वॉचिंग अस लाइव। एक बच्चा कह रहा है मैम, एक मैं अपनी एजुकेशन को कैसे गवर्न करूँ कि अपने पेरेंट्स, अपने आप को और अपने देश को खुश कर पाऊँ, कुछ चीज़ों को जल्दी ही क्रैक कर पाऊँ, जिसे कॉम्पिटिशन एग्जाम कहते हैं। तो एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट है हमारे साथ संजय, जो ये सवाल पूछना चाह रहे हैं, उसके बारे में आपके कुछ, he would want to listen to your comments on that. देखो इस वक्त जितना पढ़ने का समय इस वक्त आपको मिल रहा है, दोबारा नहीं मिलेगा। अगर आप सोचते हैं कि ये टाइम मैं कैसे बिताऊं, तो आपको फिर समझदारी नहीं है। यू कैन रीड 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 एंड रीड, और आज आपके पास, अगर आपके पास इंटरनेट है, हर किताब आज नेट पे है, हर सवाल का जवाब गूगल में है, आप जो मर्जी पढ़ लो,
जो मर्जी सीख लो, जो मर्जी सुन लो, आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। इफ यू गॉट द इंटरनेट यू हैव एवरीथिंग। मुझे सवाल तब पूछो कि मैडम मेरे पास इंटरनेट नहीं है मैं क्या करूं, तब मुझसे पूछो। इफ यू गॉट द इंटरनेट देन यू हैव द वर्ल्ड विद यू, यू जस्ट हैव टू गूगल एंड सर्च फॉर व्हाट यू वांट एंड रीड। कौन सी किताब नहीं है, कौन सा म्यूजिक नहीं है, कौन सा लेक्चर नहीं है, कौन सा प्रवचन नहीं है, कौन सा भजन नहीं है, मुझे बता दीजिए। तो अगर आप अभी भी मेरे से ये पूछ रहे हो तो आपको समझ ही नहीं है कि समय की कदर कैसे की जाती है। सो यू हैव यू एज अ स्टूडेंट यू कैन बी योर ओन टीचर। एजुकेशन ये थोड़ी होती है मुझे होमवर्क नहीं मिला तो मैं क्या करूं। अरे सेल्फ होमवर्क करो ना, गो रीड, रीड लिटरेचर। आप लैंग्वेजेस में चले जाओ, लैंग्वेज पढ़ लो। कौन सा ऑथर नहीं है आज, विकिपीडिया में जनरल नॉलेज भरा हुआ है, जो मर्जी पढ़ लो। नोबेल लॉरियट पढ़ लो, महाभारत पढ़ लो, रामायण पढ़ लो, उपनिषद पढ़ लो, प्रवचन पढ़ लो। मुझे बताइए, समय कम है पढ़ने के लिए ज्यादा है? मैं ऐसे महसूस करती हूँ कि समय कम है पढ़ने के लिए, बहुत कुछ है, एक जीवन भी काफी नहीं। व्हाई कांट यू स्टडी, जस्ट सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी की हमें आदत ही नहीं है। हमें ऐसा है कि अब कॉलेज जाएंगे, होमवर्क मिलेगा, इम्तिहान होगा, वही लेक्चर पढ़ेंगे। व्हाई यू कैन डू योर ओन टीचर। आज आपको मौका मिला, हाउ कैन यू बी योर ओन टीचर, हाउ कैन यू एजुकेट योर ओन सेल्फ, हाउ कैन यू रिसर्च योर सेल्फ, और फिर पढ़ो और लिखो, और जो पढ़ा एक घंटा अपने आप को सेल्फ एग्जामिनेशन दो, अपने आप को सेल्फ क्वेश्चन दो, और उसको टेस्ट करो अपने पेपर को। यू कैन बी योर ओन टीचर एंड यू कैन बी योर ओन एग्जामिनर। Thank you, ma'am. I'm sure the teaching fraternity would have been really, really elated to listen to this. कि अपने खुद के teacher बनो और अपने आप भी कुछ करने की कोशिश करो. Yes, this is a big, big statement which all the students of today should learn. कि अपने आप करने की आदत अगर हम डाल लेंगे तो definitely education system आगे बढ़ेगा. Ma'am, इसी के साथ में कुछ और एक अलग I'm sure we have a lot of female fraternity which is a teaching fraternity today हमारे देश में, या अदर में कहूंगी कहीं भी. Even I am a privileged one out of them कि I feel proud of being a teacher and being called as a faculty, a teacher who can teach. जो भावना हमारे मन में है being a female, उस भावना को हम एक educator के रूप में convert कर पाते हैं, जो हमारे लिए बहुत बड़ी blessing है ma'am. और इसी से आपका एक बहुत बड़ा quote जो कि आपने कहीं पे कहा है ma'am, empowered women are the ones who have not made choices. We've not made sacrifices, but have made choices in lives. Is a very, very big statement, ma'am. मैं उसी के साथ में कुछ एक female viewers के questions हैं, ma'am. How could you do it all with a daughter, a family, a husband, and you could achieve it all? Some few tips on governance amongst us female. I'm sorry to say for being that racist on this platform, but I would be proud to take up this question to you, ma'am. The Iron Lady of India बनने के जो quick governance के self tips आप हम females को देना चाहेंगे. मैं आयरन लेडी नहीं हूँ, आयरन को तो जंग लग जाता है। मैं आयरन लेडी नहीं हूँ, मैं एक बड़ी सिंपल ह्यूमन बीइंग हूँ, और वो भी ह्यूमन बीइंग जिसकी एक उम्र है जो एक दिन फिर से मिट्टी बन जाएगा। सो लेट्स नॉट डोंट कॉल मी आयरन, बिकॉज आयरन गेट्स रस्टेड। आई डोंट वॉन्ट गेट रस्टेड ड्यूरिंग माई ओन लाइफ टाइम। आई वॉन्ट कीप ऑन क्लीनिंग अप माई सेल्फ सो दैट आई डोंट गेट रस्टेड। बट सो द क्वेश्चन हियर इज yes, iron is used when Sardar Patel said for Indian governance that Indian bureaucracy is a steel frame. He called it a steel frame. Why did he call it a steel frame? Because he said politicians have a tenure of 5 years each and they come back. They do not, but steel frame is a continuity. Jo politicians aate hain, wo brick and mortar aate hain, nayi eet banti, naya cement banta hai, naya floor banta hai, nayi chhat banti hai. Lekin wo steel frame jo hai, वो परमानेंट रहता है, खड़ा रहता है, और उसमें लोग आते जाते हैं। सो आई वुड प्रॉब्ली दिस इज द स्टील फ्रेम एंड नॉट आयरन लेडी। सो लेट्स मूव आउट ऑफ दैट। सो आई थिंक व्हाट यू सेइंग अबाउट इज माय लाइफ हैज बीन बेस्ड ऑन अ वेरी स्ट्रॉन्ग ग्रेटफुल सपोर्ट सिस्टम। आप अकेले सब कुछ नहीं कर सकते, आपकी काबिलियत यह है कि आप अपनी टीम बिल्डिंग कैसे करते हैं। आपके पास फैमिली भी टीम है, फैमिली सपोर्ट सिस्टम कैसे है, आप उसकी कदर कैसे करते हैं। ऑफिस में कैसे हैं, आप अपना सपोर्ट सिस्टम बनाते हैं। घर में आप अपना सपोर्ट सिस्टम बनाते हैं। कई लविंग रिलेशनशिप्स होते हैं और कई एंगेज रिलेशनशिप्स होते हैं।
but they can all be very well respected and co-opted. So therefore, my way of working has been, family hai, to it's a loving relationship. मैं भी उनके लिए, वो भी मेरे लिए. और अगर हम ऑफिस में हैं, मैं भी उनके लिए, वो भी मेरे लिए. अगर कोई और रिलेशनशिप है तो आई कॉम्पनसेटेड फुली सो दैट वो भी मेरे लिए, मैं भी उनके लिए. इट्स एन इंक्लूसिव लाइफ. माय लाइफ हैज बीन एन इंक्लूसिव लाइफ, नॉट अ लाइफ ऑफ इंडिविजुअल ग्लोरी. नो, इट्स अ शेयर्ड लिविंग. सो जब आप अपनी लाइफ को शेयर्ड करते हैं, आप भी उनके काम आते हैं, वो आपकी. इट्स नॉट अ ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप, इट्स लाइक अ केयरिंग रिलेशनशिप. मैं भी आपके लिए हूँ, तुम भी मेरे आपके लिए हो. मैं दुख सुख में, हम एक जैसे हैं, अब बराबर है. सो अगर आप दुख सुख में एक दूसरे के लिए साथ में ग्रो करते हो, तो आपके साथ सपोर्ट सिस्टम बना रहता है. आई हैव बीन अ प्रोडक्ट ऑफ अ वेरी केयरिंग सपोर्ट सिस्टम, हूएवर इट वॉज, वेदर इट्स अ ब्लड रिलेशनशिप और इट्स अ प्रोफेशनल रिलेशनशिप. वी बिकम वन लार्ज फैमिली द वे वी ऑल वर्क. We care for each other, we celebrate together, we आपस में गुस्से भी होते हैं, कोई बात नहीं, गुस्सा तो ही होता है ना. अगर आपका कोई हक है किसी पर, आप किसी से डिमांड कर सकते हैं. सो आई थिंक इट्स केयरिंग. कई बार एंगर इज अ रीजन टू बी केयरिंग रिलेशनशिप. सो आई एम अ प्रोडक्ट ऑफ अ आई लर्नड इट फ्रॉम माई मदर. माई मदर वॉज अ वेरी इंक्लूसिव वोमन, जहाँ हमारी एक्सटेंडेड फैमिली थी. एनी बडी वॉज वेलकम इन द हाउस, जिसको घर की जरूरत थी वो रहते थे. ये नहीं थे तुमको ऐसे, फ्रेंड्स कुड ऑल्सो कम एंड स्टे फॉर मंथ्स टुगेदर. वी यूज्ड टू शेयर वॉट एवर वी हैड. एवरीबडी ईट्स द सेम फूड, एवरीबडी शेयर. एक बार सिचुएशन थी मेरे पास, फिल्म मेकर एक लड़की ऑस्ट्रेलियन, जिसने डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई मेरी लाइफ पर, और वो आई ऑस्ट्रेलिया से और उसने फिल्म बनानी थी. तो मैंने उससे पूछा, तू कहाँ रह रही है, तू मेरे लिए फिल्म बना रही आ रही, मेरी अपने खर्चे पे आई है, मैंने तो तुझे कहा भी नहीं फिल्म बना मेरी. बट शी वॉन्टेड टू मेक अ फिल्म, शी केम ऑल द वे फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया ऑल ऑन हर ओन, एंड शी सेड आई वांट टू डू अ फिल्म ऑन यू. अब मैं उसको बोलूँ, मैंने पूछा क्या करोगी, बट आई डिडंट इवन नो व्हाट शी वांटेड. सो आई सेड ठीक है फिल्म बनानी बनानी. मैंने उससे पूछा, मेगन, उसका नाम है मेगन डोनन. तो आई सेड, मेगन तू यहाँ कहाँ रहेगी. शी वॉज अ फॉरनर और दिल्ली में आई, तो कैसे, आई लुक फॉर सम हॉस्टल. आई सेड, नो, यू कांट स्टे इन अ हॉस्टल. You have come to make a film on me and stay in a hostel as a foreigner. And now, मुझे तो worry रहेगी कि इसको कोई तंग ना करे, problem ना आ जाए. तो I said, Megan, I have my living room. You can use my living room. You can stay in my living room. You come to make a film on me. How can you go and stay insecure in a hostel? और मुझे worry रहे कि Megan से क्या हुआ. Can you believe it? My living room became her room. I did not know her before she came from Australia. And my mother welcomed, my mother looked after her, the whole family rallied, and she made a film. She made a documentary film on my life, which main kabhi banwa hi nahi sakti dobara. Magar us waqt mere man mein ye nahi tha, mere liye film bana rahi hai, mujhe isme se bada kuch milega. Aur mera koi lalach nahi tha, mujhe sirf uski security ki chinta thi ki meri Megan mere liye aayi hai, kam se kam main to uske kaam aa jaun, aage kya karti mujhe nahi malum. और वो मेरे लिविंग रूम में एक बारी नहीं, 7-8 बारी आई, फिल्म बनाई फिर चली गई, फिल्म बनाई फिर चली गई, आती थी बनाती थी, उसने फिल्म बनाई और मेरे लिविंग रूम में रही. और हमारे पास लिविंग रूम में फिर कोई बात नहीं, हम सब ने शेयर किया. सो हमारी स्पिरिट ऑफ द होम वॉज वेरी इंक्लूसिव. सो माई एटीट्यूड हैज बीन, देखो बांट के जब आप रहना सीखते हो, शेयर करना सीखते हो, you live, you believe in sharing and not unselfish, you live unselfishly, let's say that. I think the life of unselfishness gets you more support. I'm a product of unselfish living and shared living. Thank you, ma'am. That was a new definition to self-governance. Sharing, caring, unselfish living. Thank you for that. इसी के साथ मैं एक सवाल है कृष्णनंदन जी पूछना चाह रहे हैं. मैम इस समय में ही इज एन एनसीसी पर्सन आई बिलीव, बिकॉज ही से कि हम लोग जैसे बहुत काम करना चाह रहे हैं, वी आर वांटिंग टू गो आउट इवन देयर हेल्प लॉट ऑफ पीपल ड्यूरिंग दिस टाइम. मैम आपकी तरफ से विद योर जर्नी ऑफ बीइंग एन आईपीएस ऑफिसर एंड बीइंग एन सुपरिटेंडेंट इन द रिफॉर्म्स, एनी काइंड ऑफ रेवोल्यूशनरी रिफॉर्म्स दैट यू कुड सजेस्ट, जो बच्चे और फैकल्टीज मिलकर एक साथ अपने छोटे छोटे एनसीसी यूनिट से या अपने लोकल यूनिट से कर सके अपने आसपास के एरियाज में, आपको लगता है कोविड के साथ में ऐसी कुछ सिचुएशंस या ऐसी कुछ एक्टिविटीज आप सजेस्ट करना चाहेंगे? पहले तो सेल्फ प्रोटेक्शन सीखें.
self protection is others protection. If they don't, if they expose themselves, how will they help others? So first of all, they should only do something in the diameter of self protection till the entire public life living becomes safer. So after that, it's to be sure, that has to be the first priority is self-protection. Is vakat badi life hai tumhari padhi hui, is vakat self-protection karo aur padhai karo. Yes, self-protection is essential. Aur phir apni family, you begin with your own family. I think family support at the moment is more important than anything else. जी डेफिनेटली थैंक यू मैम. एक सवाल है मैम, यूनिवर्सिटी गवर्नेंस की तरफ से आता है कि एजुकेशन जिसको हम मानते हैं कि किसी भी सभ्यता के लिए बहुत ही जरूरी चीज है, किसी सिविलाइजेशन के लिए, कंट्री के लिए, कंट्री की डेवलपमेंट के लिए, इस समय में एजुकेशन के साथ में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट जरूर लोगों ने किए हैं कि हमने ऑनलाइन एजुकेशन ट्राई किया, जैसे आज हम वेबिनार के थ्रू बात कर पा रहे हैं, शायद आपसे कभी रूबरू हो पाते कि नहीं, वो तो सबका सपना था, बट एटलीस्ट वी हैव बीन एबल टू कनेक्ट विद यू. मैम वैसे ही कुछ सवाल आज हम सबके बीच में चल रहे हैं, ऑनलाइन एजुकेशन कितना सही है नहीं है, हम कब कॉलेज जा पाएंगे, किस तरह से एजुकेशन सिस्टम्स को या एजुकेशन मैनेजमेंट को अपने आप को समझाना है गोइंग अलोंग विद गवर्नमेंट रूल्स, जो कि यूजीसी सीबीएसई ने कल ही कहा एग्जाम्स पोस्टपोन होंगे, देयर इज अ लॉट ऑफ टर्मोइल गोइंग ऑन देयर. मैम उस टर्मोइल के लिए आप स्पेशली एजुकेशन मैनेजमेंट के लिए कुछ Nobody is unequal. At the moment, you're all in the same position. So where's the turmoil? Turmoil तब होता है कि आप पीछे रह गए. आप तो पीछे नहीं रहे. सबको बराबर है. Everybody is equal. सबके exams नहीं हुए तो सबके नहीं हुए. सब pass हुए. सब अगर इम्तिहान होगा तो सबका होगा. इम्तिहान नहीं होगा तो सब. तो घबराते क्यों हो? बैठ के पढ़ो. ऐसी ऐसी पुस्तकें पढ़ो जिसका out of course. You are not in the course, but you wanted to read them. See some nice movies. See if you can afford Netflix, etc., or Amazon and Doordarshan. Some of the very good movies. See documentary films. See documentary films. The movies are very, very educative. आपको इम्तिहान की ओए कब इम्तिहान आएगा? अरे चिंताएं में क्यों रहते हो? अभी सब बराबर हो. खुश हो जाओ. बराबर हैं. ये थोड़ी क्या? आप सारे स्टार्टिंग लाइन पर हो. There's nobody ahead of you. There's nobody ahead in the race. All over the world, you're all equal. So, just go into self-learning. That was, I'm sure, a new insight. हम लोग कहते रहते हैं कुछ करो, बट आज आपने कहा है कि नई documentaries देखो, नई books पढ़ो, out of the syllabus चीजों के साथ में काम करो. That is definitely going to teach all of us new things, new skills, and हम सबको आगे लेकर जाएगा. That is holistic education, holistic development. I'm sure जिस तरह की जिंदगी आपने जी है उसके अंदर इन सब चीजों की बहुत सारी अकाउंटेबिलिटी रही होगी और बहुत सारा इनपुट रहा होगा that you are able to catch up with every issue going around you is just because you try to learn from every source available. जी तो बहुत ही अच्छी लर्निंग है मैम कि जो भी सोर्स मिल रहा है वहां से सीखो. सिर्फ अपने कोर्स के बारे में नहीं, बिना कोर्स का भी पढ़ो, कुछ डॉक्यूमेंट्रीज देख लो, नेटफ्लिक्स पर ही क्यों नहीं, बट कुछ सीखेंगे. जी मैम थैंक्स अ लॉट फॉर दैट. With that, I have a very young CEO of our university, Shri Omkar Bagaria ji, जो हम सबके लिए प्रेरणा स्रोत रहे हैं मैम. और जैसा आपने कहा कि हम सबकी कोशिश रहती है, वैसे सर की कोशिश रहती है हम सबको पीछे लगाए रखें कुछ नया करने में. He wanted to thank you on behalf of Vivekananda Global University, Omkar Bagaria ji. I on behalf of all my students, faculty and management, thank you for sharing your valuable time. हमें पता है कि इस समय कितनी आप जरूरत पुडुचेरी को है, फिर भी आपने कुछ वक्त बच्चों के लिए निकाला और एक बहुत ही इंस्पिरेशनल एंड मोटिवेशनल टॉक दी. आई पर्सनली लर्नड अ लॉट एंड मोटिवेटेड. सो थैंक यू वेरी मच फॉर स्पेंडिंग दिस टाइम. मेरे ख्याल में हमारे बच्चों ने भी काफी कुछ सीखा होगा एंड होपफुली इन फ्यूचर जब भी आप दिल्ली के साइड आएंगे हम चाहेंगे कि एक बार आप जयपुर जरूर पढ़ा रहे हैं हमारी यूनिवर्सिटी में हमारे बच्चों से मिले. वी आर ट्राइंग टू डू समथिंग इनोवेटिव जैसे ये एक प्रोग्राम ही है और जैसे सेंट डेवलपमेंट में कर रहे हैं. सो होपफुली वी विल बी एबल टू कंट्रीब्यूट टू दिस सोसाइटी. थैंक यू वेरी मच. जरूर होगा. धन्यवाद. और सब देखने वालों को सुनने वालों को मेरी ई हग. इट्स कॉल्ड द ई हग. सबको मेरी ई हग. नमस्ते और ई हग. ये है मेरी ई हग. हैंडशेक नहीं है, ई हग. थैंक यू. थैंक यू. हमारी तरफ से ये एक छोटा सा
ये मूवमेंट को, जैसे आपकी ये हर पीरियड में एक ये मोमेंट को है, आप इसको हमारी तरफ से लवली इंडीड, थैंक यू सो मच. दैट्स कॉल्ड द ई मोमेंटो. थैंक यू सो मच. आप बड़े ओरिजिनल रहे, आपकी प्रेजेंटेशन बिल्कुल पंक्चुअली शुरू हुई, पंक्चुअली खत्म हुई, बहुत ग्लिच फ्री चली. आपको बहुत मुबारक. सीम्स यू डूइंग वेरी वेल. आप बड़े वेल ऑर्गेनाइज्ड हैं. थैंक यू. थैंक यू सो मच. ऑल योर प्लेस लवली इज दिस मोमेंट. दिस इज फॉर मेनी ऑफ अस. कितनी सहजता से गवर्नमेंट ने हमें बताया, कितनी सहजता से कोविड को एक अवसर बताया हम सबकी जिंदगी बदलने के लिए, इस देश को बदलने के लिए और दुनिया बदलने के लिए. आई एम श्योर मैम दिस वाज अ लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर ऑल ऑफ अस. जी हाँ, कोविड इज एन एग्जांपल ऑफ पॉजिटिविटी. आज से हम ये कहेंगे इट इज नॉट अ डिस्पेयर, इट इज अ न्यू डिसिप्लिन एज टॉट बाय यू. दैट वाज अ रियल मेसमराइजिंग सेशन. थैंक यू मैम, आपके तरफ से एक वैलिडेटिंग कोच. जी थैंक यू. थैंक यू.